हाय हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है योगा एंड हेल्थ टिप्स यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्दी खांसी व जुखाम होने के कारण, लक्षण और इसके आसान घरेलू उपाय। दोस्तों बदलते मौसम के साथ सर्दी खांसी व जुखाम होने की समस्या आम बात है। सर्दी खांसी व जुखाम होने का मुख्य कारण बैक्टीरिया, वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन और ठंड के कारण सर्दी खांसी व जुखाम जैसी बीमारियां हो जाती हैं। लेकिन दोस्तों हमारे देश में हर छोटी छोटी परेशानियों के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते, क्योंकि हमारे किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनका प्रयोग करके सर्दी खांसी व जुखाम जैसी छोटी मोटी समस्याओं से जल्द ही छुटकारा पाया जा सकता है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सर्दी खांसी व जुखाम जैसी बीमारियों से मिनटों में छुटकारा पाने के बहुत ही आसान घरेलू उपाय। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर फर्स्ट, अदरक की चाय। दोस्तों औषधि गुणों से भरपूर अदरक की चाय पीना भारतीयों की पहली पसंद है। यहाँ तक कि दिन की शुरुआत चाय की चुस्कियों से होती है। दोस्तों अदरक की चाय पीना जितना स्वादिष्ट होता है उतना ही सेहत के लिए फायदेमंद होता है। इसके सेवन से सर्दी खांसी व जुखाम जैसी समस्याओं से जल्द ही राहत मिलता है। इसके अलावा अदरक की चाय पीने से बहती हुई नाक और कफ से छुटकारा मिलता है। नंबर सेकंड, तुलसी का उपयोग। दोस्तों सर्दी खांसी व जुखाम जैसी बीमारियों से राहत पाने के लिए तुलसी के पत्तों का भी उपयोग किया जाता है। इसके लिए तुलसी के पत्तों का रस निकालकर पीना काफी फायदेमंद साबित होता है। यहाँ तक कि तुलसी के पत्तों का उपयोग अदरक की चाय में भी कर सकते हैं। नंबर थर्ड, आंवला का सेवन। दोस्तों हम आपको बता दें कि विटामिन सी से भरपूर आंवले का सेवन करना ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने के साथ साथ सेहत के लिए भी कई प्रकार से फायदेमंद होता है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन्स और एंटीऑक्सीडेंट इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं और सर्दी खांसी व जुखाम जैसी समस्याओं से छुटकारा दिलाते हैं। नंबर 4, शहद का सेवन। दोस्तों शहद का इस्तेमाल सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसका प्रयोग कई तरह से किया जाता है। अदरक के साथ शहद का सेवन करना सर्दी खांसी और जुखाम जैसी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए रामबाण उपाय है। नंबर 5, एलोवेरा का इस्तेमाल। दोस्तों एलोवेरा का इस्तेमाल न सिर्फ स्किन समस्याओं को दूर करने के लिए होता है, बल्कि सर्दी खांसी और जुखाम जैसी परेशानियों को दूर करता है। इसके लिए एलोवेरा का रस और शहद का मिश्रण काफी लाभकारी दवा मानी जाती है। नंबर 6, अलसी का उपयोग। दोस्तों अलसी की मदद से आप सर्दी खांसी व जुखाम जैसी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए अलसी के बीज को उबालकर उसमें नींबू का रस और शहद मिलाकर सेवन करना काफी फायदेमंद साबित होता है। नंबर 7, हल्दी वाला दूध। दोस्तों हल्दी वाला दूध पीना स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। हल्दी को डाइट में शामिल करने से इम्यून सिस्टम बेहतर होता है और अनेक प्रकार की होने वाली बीमारियों से बचे रहने के लिए फायदेमंद होता है। इसके लिए हल्का गर्म 1 गिलास हल्दी वाला दूध पीना सर्दी खांसी व जुखाम जैसी समस्याओं को दूर करता है। नंबर 8, सेब के सिरके का उपयोग। दोस्तों हम आपको बता दें कि सेब का सिरका कई घरेलू उपाय में इस्तेमाल किया जाता है। यह सर्दी खांसी और जुखाम जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए
बहुत ही अच्छी दवा है। नंबर 9, गुनगुने पानी का सेवन करना। दोस्तों, सर्दी, खांसी व जुखाम जैसी समस्याओं में गुनगुने पानी का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद होता है। दरअसल गुनगुना पानी आम सर्दी, खांसी और गले में खराश से लड़ने में मदद करता है। यहाँ तक कि गुनगुने पानी का सेवन करना गले में सूजन को कम करता है और शरीर से इन्फेक्शन बाहर निकालता है। नंबर 10, अदरक और नमक का उपयोग। दोस्तों, अदरक और नमक का एक साथ उपयोग करके सर्दी, खांसी व जुखाम जैसी समस्याओं से राहत पा सकते हैं। इसके लिए अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें और उसमें नमक मिक्स कर लें। अब अदरक के छोटे छोटे टुकड़ों का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद होता है, क्योंकि अदरक के रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप इस वीडियो में बताए गए सर्दी, खांसी व जुखाम से छुटकारा पाने के घरेलू उपाय आपको काफी पसंद आए होंगे। अगर यह वीडियो आपको काम का लगा तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। और अगर इस वीडियो से जुड़ी आपके मन में कुछ सुझाव हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।